नोरा की खूबसूरती पे मैं एक शेर अर्ज करना चाहता हूँ। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। हाय हाय इरशाद। आपसे मिलना हमारी खुश नसीबी है, मजबूरी नहीं। हर बार किसी लड़के के साथ ही आओ, ये जरूरी तो नहीं। चेहरा इसका खिल जाता है जब भी आती है आप। चेहरा इसका खिल जाता है जब भी आती है आप। शर्म कर कपिल, तू है 2 बच्चों का बाप।